Hello students, good morning all of you. How are you? Are you fine? Very good. First of all, D 12, 11, 20 SW then D is today Thursday. Read and write sound of O. आज हम करेंगे O sound के words. कल हमने आपको 2 letter word करवाए थे. आज हम आपको 3 letter word करवाएंगे. देखो O की साउंड क्या होती है? औ. ओ बी ऑब, ये ऑब की फैमिली है. ठीक है, देखो हमने फर्स्ट लेटर डिफरेंट लिखा है और जो बैक के लेटर्स हैं वो सेम है. ओ बी ओब, ओ बी ओब, ओ बी ओब. जे ओ बी जॉब, ज, जे की साउंड होती है ज. ओ ब जॉब. एम ओ बी, एम की साउंड म. ओ ब मॉब. आर ओ बी, आर की साउंड होती है र. र ओ ब रोब. ऑड, ऑड, ये ऑड की फैमिली है. सी ओ डी, सी की साउंड होती है क. क ओड कॉड. आर, आर की साउंड होती है र. र ओड रॉड. जी ओ डी, जी की साउंड होती है ग. ग ओड गॉड. यह है ओ जी ओग, ओग की फैमिली है. ठीक है. डी ओ जी, डी की साउंड होती है ड. ड ओग डॉग. एल ओ जी, एल की साउंड होती है ल. ल ओग लॉग. जे ओ जी जॉग, जे की साउंड होती है ज. ओग जॉग. ओके स्टूडेंट्स, ये आपको अपनी कॉपी पे अच्छे से राइट करना है और उनको रीड करना है. रीड कर करके लिखना है आपको.